بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين ربي زدنا علما ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا الله جو كنت أرسم رأينا اسم دلتشفية فرمائية اسے پڑھنے سمجھنے یاد رکھنے قرآن کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیے اس کام کو ہمارے لیے آسان بنا دیجیے جو مشکلیں اس کے سمجھنے میں آ رہی ہیں ان کو دور فرما دیجیے آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئی تھنک وی کمپلیٹڈ لاسٹ ٹائم سعودی عرب دس آیت نمبر 66 ویقول الانسان اذا ما مت لسوف اخرج حیا 66 سے ٹوٹل 98 آیت ہیں اس سورہ میں یہ پورا وہ تمام جو حصے تھے تین مین حصے تھے یحییٰ علیہ السلام زکریہ علیہ السلام کا حضرت مریم علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کا اور پھر ابراہیم علیہ السلام کا اس کے بعد مختصر مختلف انبیاء کے ذکر تھے اس کے بعد یہاں سے ختم تک پورا قیامت کا منظر ہے اور قیامت میں کیا کیا ہونے والا ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان آیتوں میں ذکر تھا اس کی شروعات یہاں سے 66 سے ہوئی تھی کہ وہ انسان ہر انسان میں وہ جو ایمان نہیں لایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ پہ انبیاء کی باتوں پہ اس کو آخرت پہ یقین نہیں تھا وہ یہ کہتا تھا کہ ماں مٹو لسو اخر جو اس نے تعجب کیا کلمات سے کہ جب میں مر جاؤں گا تو پھر اس میں تعجب ہے یہ لا جو ہے تعجب یہ ہے کہ اس وقت میں جو تھا جاؤں گا کیسے تمیز ہے وہ حال ہے کہ زندہ حالت میں کیسے اٹھایا آئی تھنک دس آیت واز کلیئر ناؤ وی ہیو ٹو موو ٹو 67 چلیے آج کے ریڈرس میں سمجھتا ہوں فرت آ رہا ہے اس کے بعد شیخ ہیں تھوڑا سا سکون سے پڑھیے میری بات جب میں بولتا ہوں تو ایک سیکنڈ کے لیے رکیے اور سنیے پھر پڑھیے آپ نے کیا پڑھا نہیں آرام سے پڑھیے آپ سے جلدی مت کریے آلانیہ سے پہلے بھی کوئی لفظ ہے ہاں اور آج اس میں بھی کچھ ہے ہاں اور لا کے بیچ میں ایک لفظ ہے وہ چھوڑ دے رہے ہیں یذکر نہیں ہے وہ اس کے اوپر جزم یذکر الانسان انا خلقناه پھر شروع بھاگ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں آپ بھاگ رہے ہیں بھاگیے مت
किस चीज से पढ़ी है? औला नहीं है, आवाला, आवाला, औला नहीं है, आवाला, औला नहीं है, औला नहीं है, आवाला, आवाला, अफला यस्कुरु इंसानु अन्ना खलकनाहु मिन कब्लु वलम यकु शैया फवा रब्बिका लना पहले कम्प्लीट करिए चलिए वलम यकु शैया फवा रब्बिका लना शुरन्नहुम لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُهْزِيَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ آج ختم قرآن کا ارادہ ہے کیا؟ ہاں تو ایک ایک سینٹینس کے آگے رک جاؤ بولے آپ سینٹینس نہیں ایک آیت کمپلیٹ کریے پھر دوسری آیت کی طرف جائیے آج ختم قرآن نہیں ہے ہمارے پاس ان شاء اللہ حیات رہی تو کبھی کر دیں ولن يكون شيئا ہو گیا ہو گیا پھر اس کو پڑھی اور سلیش یہ بھی پورا پڑھنے کے پورا پڑھ لیتی نا پوا ربی کا نہیں پڑھیے پورا بس ہے ایک آیت کریے دوسری آیت میں بعد میں دیں اچھی بات ہے یہاں تک بس چلیے अब क्या करना आप दूसरी आयत करूं या स्लैश करूं या एक्सप्लेन करूं क्या बोल रहे हैं पहली आयत में स्लैश करिए उसके बाद एक एक शब्द के ऊपर बात कीजिए अच्छा अला यस्कुरु इंसानु एक हो गई एक स्लैश यहाँ पे लग जाएगा अन्ना खलक लगा हूँ देखिए आ अलग है वा अलग है ला यस्कुरु इंसानु अलग है अन्ना खलक न हो मेन कबलो फ्लैश हो गया तब हम एक दो तीन चार उसके बाद चार ये पांच फ्लैश लगे पाँच चलिए हमने आ वा ला पे क्यों लगाया हम ये वा को यहाँ से उठा लेंगे ये तरतीब में फर्ज है और तरतीब में फर्क इसलिए है कि वा को हटा लेंगे तो वह अक्सर बीच में आया है और उसको अगर हम पढ़ेंगे तो वो इस तरह से माने निकलेंगे यज़कुरुल इंसान वा को हम हटा ले रहे हैं वा को हटा लेने से वो अक्स हो गया निकालेंगे हाँ क्या है फिर ये कौन सा है कितने आए हैं यहाँ पर ये खलक ना हो के बोरे यहाँ ये तो फेल है ना याद यस्कुर याद नहीं करता क्या इंसान या सवालिया जुमला हो गया ना क्या इंसान क्या है इसको हर से सवालिया कहेंगे ऊंचाइया कहेंगे ठीक है ये सवाल हो रहा है इसका ताल्लुक से यस्कुरु से और वह तो हम यहाँ से हटा ले रहे अवला नहीं है लेकिन ये कंस्ट्रक्शन में अच्छी बात में भी आ सकता है उसको हम यहाँ से हटा लिए ला यज़कुरु क्या है ला यज़कुरु ये जुमला मतलब क्या फेल है ना याद नहीं करेंगे या क्या इंसान याद नहीं करता यस्कुरु के माने याद कहना सर इसका रूट वर्ड क्या है आई डोंट नो ये तो गर्दानों में आता है रूट वर्ड नहीं गर्दानों से वाकिफ नहीं होगी नहीं गर्दान से वाकिफ होने के लिए मैं अभी आपसे कह भी नहीं रहा हूँ मैं तो ये कह रहा हूँ कि जब कोई वर्ब आता है तो उसका एक से हर्फी या तीन हर्फों का एक रूट वर्ड बनता है उस रूट वर्ड में प्रीफिक्स या सफिक्स
कुछ रूप पहले लगते हैं, कुछ रूप बाद में लगते हैं, वो मुजारे या सब्जेक्ट को जाहिर करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर यज गुरु है तो इसका एक रूट वर्ड तीन हरूफ का रहेगा, तीन हरूफ उसी को रूट वर्ड कहते हैं। और मैं अभी ग्रामेटिकल टर्म्स नहीं दे रहा हूँ, उसको क्लासिक मुजर्रफ कहते हैं। इसका रूट वर्ड है जकरा, वो जिक्र किया। बाकी सारे मुजर्रफ अगर किसी के माइक ऑन है तो सॉरी बंद कर दीजिए, उसको कौन है रहता रही है ना? नहीं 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 अच्छा नहीं, अब आप हट गए, कोई बात नहीं। कह रहा है इसको क्या बोलेंगे, रूट वर्ड। रूट वर्ड ये तीन रूफ का होता है और इसी से जकरा जकरू जकरू और यजकुरु यजकुरानी यजकुरुना ये मुजारे गर्दान वगैरह बनती है जो बाद में हम कभी करेंगे, लेकिन फिलहाल हमको जब भी कोई फेल आएगा उसका रूट वर्ड हमको निकालना है। रूट वर्ड सिर्फ यहीं पर रहता है, पहले के कुछ हमको ओमिट करना पड़ेगा। ये रा है, का है, रा है। अब ये या जो कुरु जिसका मजारे हो गया या उसका क्या है, या क्या है या मतलब नहीं, उसका जब फेल होगा तो उसमें सब्जेक्ट होगा या ऑब्जेक्ट होगा ना, तब ये सब ऑब्जेक्ट किसे बोलते हैं जिसपे काम होगा, काम हो तो ये कह कोई काम हो रहा है जिक्र कर किसी के ऊपर यश करो उसको क्या बोलेंगे, फाइल बोलेंगे, ऑब्जेक्ट नहीं बोलेंगे, सब्जेक्ट बोलेंगे, क्या बोलेंगे ऐसे, सब्जेक्ट फाइल फाइल बोलेंगे, सब्जेक्ट बोलेंगे। अब उसके बाद चूंकि ये इसके लिए प्रॉपर नाउन आ गया है तो ये एम्प्टी हो जाता है, ये एम्प्टी हो जाता है, उसकी जगह ये ले लेता है प्रॉपर नाउन जो यहाँ पर आ रहा है अल इंसानो, हल इंसानों उसके जगह लेता है। तो यज वो जिक्र करता है, ना यजकुरु क्या वो याद नहीं रखता है, अब वो एंटी हो गया उसकी जगह इंसान आ गया, क्या इंसान याद नहीं करता। ये सवाल अल्लाह सुबहानहु तआला फरमा रहे हैं, है ना, कि क्या इंसान ये एक इंसाइया जुमला है, इसमें कोई चीज बयान नहीं हो रही है, कोई खबर नहीं दी जा रही है, बल्कि एक फेल फाइल है। क्या था के मैंने क्या ला गुरु उसे याद नहीं है, वो अपने आप को भूल गया। और वो भूलने वाला कौन है जो याद कर रहा है, वो कौन है, भूलने वाला इंसान है, इंसान है। ये फाइल हो गया, ये फाइल है, या की जगह आ गया, या एम्प्टी हो गया, और क्या इंसान को याद नहीं है। अब जो चीज याद नहीं है वो दूसरे टुकड़े में आ रही है, ये जुमला फेलियर जुमला कहलाता है। और ये जुमला क्या कहलाता है, अन्ना, पढ़िए इसको, अन्ना खलक ना हो मिन खबलो अन्ना मीन्स बेशक बेशक हम बेशक खलक ना हो पैदा किया हमने उससे पैदा किया उससे खबल कुछ भी ना था वलम वलम यथा शैया कोई शय भी नहीं थी। मैं मतलब वर्ड टू वर्ड मीनिंग का बोल दे रही हूँ, लेकिन ये वर्ड ग्रामेटिकली नहीं जा सकती है। कोई बात जैसा हमारे पास जो मतलब वर्ड टू वर्ड मीनिंग ऐसा बोलते हम सुनते थे, बीच में कुछ बोल देते थे, खत्म, ऐसी पढ़ी पढ़ी मैंने वो बिल्कुल
मैंने अभी नहीं है कुरान के पक्ष पे। अब मैं कल भी बताया था शाम के क्लास में थी, एक खबरिया जुमला होता है और खबरिया जुमले कई होते हैं, जिसमें से कल हम बड़ी तफसील से एक ही आयत करे थे डेढ़ घंटे में। अब ये इन्ना और ना का कंस्ट्रक्शन है, इन्ना और ना का कंस्ट्रक्शन है, इन्ना से खबर किसी इस्म की खबर दी जा रही है, वो इस्म क्या है, ना क्या है, मुतकल्लिम है सर, मुतकल्लिम है, हम हैं, बात करने वाले हैं, बात करने वाले कौन है इस आयत में, कौन कह रहे हैं, हम कौन है, ये कलाम किसका है, ये अल्लाह का कलाम है, अल्लाह ताला का कलाम। बस अब उसके बाद एक हर्फ आया जो फेल का मुशब्बा बिल फेल है, उसके उसके बारे में उसके साथ एक इस्म आया हम। अब वो हम की खबर दी जा रही है, वो पूरी खबर ये है, पूरी खबर यहाँ से यहाँ तक है कि हमने अब खलक ना हो, ये खबर है, खबर की हम फिर एनालिसिस करेंगे। खलक ना हो मिन खबल का, अब खलक ना में क्या क्या चीजें हैं, तीन वर्ड सारे फेल है, ये हो इंसान की तरफ जाएंगे ना, ये हो खलक ना, ये खलक अल्लाह की तरफ जाएंगे, खलक आदि सुकून से और मेरे साथ साथ चलिए। एक बात में जो पूछ रहा हूँ सिर्फ उसका जवाब दीजिए, भाग्य नहीं, खलक ना हूं मैं, क्या क्या चीजें हैं, इसके टुकड़े क्या है, इसमें तीन टुकड़े क्या है, एक खलखा है, एक ना है, खलखा के मैंने क्या है, पैदा खलखा के मैंने, ये रूट वर्ड है, तो रूट वर्ड तीन हरूफ का वो पैदा किया, लेकिन अब यहाँ पर सब्जेक्ट आ गया ना, ना जाने से क्या हुआ, ये माजी हो गया, हमने पैदा किया, वो उसको, ये हु किसके लिए आया, इंसान के लिए, जी ये हु जो है इंसान के लिए है। अब उसी की बात हो रही है, ये हम कौन है, अल्लाह सुबहानहु तआला के बेशुमार सिफात है, उसमें से यहाँ पर ये इस्म जो आया हम, उसकी खबर दे रहे हैं कि खलक ना हो, हमने पैदा किया उसको, इसमें ना फाइल है, खलक फिल है, वो उसका मफूल है, अभी की जिम्मेदारी ये है इंसान की तरह, और फिर कब पैदा किया, मिन खबल, मतलब इससे पहले, राइट, ये मिन क्या हरफे जार है या क्या है, हरफे जार है, मिन हरफे जार होता तो यहाँ पर खबल से पहले क्या था, जेर आता था सर, ठीक है, जेर नहीं है, ये नहीं है तो फिर ये हरफे जार नहीं हुआ, हरफ जार सूरत में कल बहुत तफसील से बता रहा था, ये हर्फ है सर्फ, यही बताएगा कि ये सिर्फ हर्फ है, सर्फ ये बताएगा कि खलखा फेल है, ना जो उसकी जमीर है वो उसकी जमीर है। अब ये सबको जब मिलाएंगे तो उस वक्त इल्म नहू आएगा, इल्म नहू आएगा कि ना जो जमीर है वो क्या काम कर रही है, वो जो जमीर है वो क्या काम कर रही है, एक फाइल है, एक फेल है और एक मफूल है, हमने पैदा किया उसको, मिन खबलू, मैंने इससे पहले क्यों आया है, मिन खबलू क्या है, उससे पहले पैदा किया, मैं थोड़ा वो ग्रामर के बुक लेके फाइल करके पढ़ी, मतलब मैंने आपको सेशन बात पढ़ी है, फिर भी आप बहुत ही अभी मुक्तदी हैं, लेकिन कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा एक बात का ख्याल रखिए, जमा सब छोड़ दीजिए, इतने मुश्किल अल्फाज से बगैर समझे के मत बोला दीजिए,
इन खबरों के ऐसे पहले की ऐसे कनेक्ट कीजिए, वो जो लोग इंसान ताज्जुब कर रहा है कि जब मैं मर जाऊंगा तो खुरुजू हैया, मैं जिंदा उठाया जाऊंगा या निकाला जाऊंगा, उसी के बारे में। तू मरेगा जिंदा उठेगा तो पहले ये तो याद कर कि तेरे को इससे पहले पैदा करने वाला कौन है, है ना। ये मिन खबलु यानी तेरे मरने और उठने से पहले एक काम हो चुका है, वो काम ये है कि इंसान को अल्लाह ने पैदा किया। तो वो चीज याद दिला रहे हैं, क्या इंसान याद नहीं करता या भूल गया इंसान कि हमने उसको पैदा किया इससे पहले, इससे पहले मैंने उसके मरने से पहले उठाए जाने से पहले एक काम हो चुका है। और उस वक्त इंसान कहाँ था, आप कहाँ थे, मैं कहाँ था, हर इंसान कहाँ था, वो माँ बाप के शल्बो खुल्फ में थे, कहीं थे, फिर वो इंसान वजूद में आता है। वो चीज अल्लाह सुबहान तआला याद दिला रहे हैं, किसी की तखलीक मुश्किल है या उसको दोबारा किसी चीज को बनाना मुश्किल है या उठाना मुश्किल, तो किसी चीज की ज्यादा मुश्किल है। तो बस उस पहली आयत जो हम 66 में पढ़े थे कि उसे ताज्जुब हो रहा है कि मरने के बाद उठेगा, मैं कैसे उठूंगा, मुझे कैसे जिंदा निकाला जाएगा, तो उससे ये सवाल हो रहा है। ये सवाल खुद बड़ा पुरमानी है कि क्या वो इंसान भूल गया कि हमने इस मौत से पहले या उठाने से पहले उसको हम तकलीफ भी कर चुके, उसको हम पैदा भी कर चुके हैं। अब वो पैदा इससे पहले वो किधर भी था, कहाँ था, किसी को पता नहीं था, है ना। सुल्ब वक्त तराइब, वो जितने बाप से सुल्ब से और माँ के तराइब से लेके इंसान पैदा होता है, ये पूरी कायनात के जितने जिंदा हैं आमतौर पे वो सुल्ब और तराइब के मिलने से पैदा होते हैं। तो फिर वो किधर वो अजरा थे उसके, वो मिले और फिर दुनिया में वजूद में आए, उसके लिए फिर यहाँ पर ये वाह आया, क्या है ये और वलम नहीं, इसको नहीं मिलाना है। ये वाह बिल्कुल अलग कलिमा है, इसका एक नाम है जो हर दिन आप सुन रहे हैं। ये हर फैसला है, इसकी सर क्या बोलती है वाह के बारे में, मैं सर क्या कहते हैं और के मानी में आएगा ना सर, वो और के मायने में भी आता है, या हम हमेशा इसको जब कर रहे हैं तो क्या कहते हैं, एक लफ्ज बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, अच्छ है, तो अच्छ कहते हैं, अच्छ माने इसको ये इससे जोड़ा जुड़ाया जा रहा है कि हमने उसको इससे पहले, मैंने उसके मर के उठने पे जिसको उसमें शुबा है उससे पहले, और नहीं बल्कि याद है ये पूरे टुकड़े करके खरख ना हुए खबर के बारे में कहा जा रहा है। वलम वलम नहीं, ये लम अलग है, वह अलग है, वह लम यकू सही है, यकू क्या है, यकू के मैंने कुछ भी नहीं, पूरा उसको खोलिए, यकू क्यों है, पूरा अगर खोलेंगे तो कैसा लिखेंगे उसको, जबकि वो कुछ भी ना था, कुछ भी इससे पहले कुछ भी नहीं था, वही बात है, कुछ शय नहीं थी, बोलने का मतलब है ना सर, कुछ भी यकू ना है, ये क्या का जो उसके साथ आया है, या कु काना की वजह से उसमें से नून ड्रॉप हो गया, वो फा दम आ जाने से यह हर्फ नहीं है और वो नहीं था, वो ना था, वो नहीं था, कुछ भी नहीं था, सही मतलब
कुछ है नहीं थी वो कुछ भी कोई चीज नहीं था, इंसान नहीं था, जानवर नहीं था, कुछ नहीं था, यही एक एक कहेंगे उसे कि एक जो सुनने की तरह कहीं पड़ा हुआ था या वजूद ही नहीं था। महाराज कोई चीज नहीं थी, इंसान वजूद में आने से पहले अल्लाह सुबहानहु तआला उसको वजूद में लाते हैं, तो मरने के बाद उठाए जाने पे ताज्जुब करने के इंसान को ये गौर करना चाहिए कि ये गौर क्यों नहीं करता इंसान कि हमने ही उसे पैदा किया था इससे पहले, यानी मर के उठाए जाने से पहले उसको पैदा किया, उसके बाद वो जिएगा, जी के कुछ अमाल करेगा, फिर मरेगा, फिर उठाया जाएगा। तो पैदा करना मुश्किल है, उठाना आसान है। ये दो आयतों में अल्लाह सुबहानहु तआला अपनी कुदरत का जिक्र कर रहे हैं कि हाँ बिल्कुल अलग पढ़ेंगे, वाह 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 अल्लाह नहीं पढ़ेंगे, वाह वाह को पहले ला लेंगे अच्छे अल्लाह याद करूँ, क्यों इंसान जिक्र क्यों वो जिक्र नहीं करता, इंसान बाद में आ गया ये उसका फाइल हो गया, क्यों इंसान याद नहीं करता, इंसान क्यों याद नहीं करता कि पहले मैं इस दुनिया में आया कैसे, फिर उसके बाद ना की खबर दे रहे हैं ना अल्लाह सुबहानहु तआला है, और वो कह रहे हैं कि हम ही ने तो उसे पैदा किया था, पैदा किया था हमने उसको मिन कबलु अपने मर के उठाए जाने से पहले, मर के उठाए जाने से पहले हम उसको पैदा भी तो किए थे, ये बात क्यों भूल गया। और उस सूरत में पैदा होने से पहले नथिंग, अब उसके बाद ये जुमला एक खास जुमला है, इसको हम क्या कहते हैं, यानी काना से खबर दी जा रही है, वो था काना के एक इस्म होता है और उसकी एक खबर होती है, काना का इस्म यहाँ पर क्या है जिसकी खबर दी जा रही है, सही कुछ भी ना था, इसमें शैया जो है तो वो इसमें नहीं है, लेकिन इसमें क्या काम कर रहा है, इस इसमें की खबर दे रहा ना भी? खबर किसकी खबर दे, इंसान मतलब अल्लाह ताला की वो अल्लाह ताला के फरमान या कौन माने वो इंसान के वो कौन है, वो कौन है वो इंसान, अल्लाह ताला फरमा रहे तो इंसान है, तो इंसान है, और वो नहीं था लम यकुन, वो नहीं था, क्या नहीं था उसकी खबर दी जा रही है, दूसरा इसम है शैयन, और इसकी जो खबर होती है वो हमेशा ऐसी होती है मंसूब, उसके ऊपर जबर होता है, और जो इसम होता है वो मरफू होता है, यकुनू से ये वो था, लम यकुन वो नहीं था, कुछ भी उसका कोई वजूद ही नहीं था, है ना, वो ऐसा है कि रस्ते जैसा तर्जुमे में फटाफट लिखा हुआ है, बोलने से कुरान कभी समझ में नहीं आता, तो मैं एक बार फिर समझा रहा हूँ, गौर से सुनिए, ये वाह को हम अलग कर लिए, आ इस्तेफामिया है, सवालिया है, ला यज़कुरू ज़करा के मैंने याद करना याद रखना है ना, तो वो क्यों याद नहीं रखता है, गुजारे है, वो याद रखने वाला कौन है, इंसान है, उसका फाइल है, तो फिर इंसान क्यों नहीं याद रखता है, ये ताज्जुब करने से पहले कि वो मरने के बाद उठाया कैसे जाएगा, इससे पहले ये बात को याद करे कि वो दुनिया में आया कैसे, और फिर बड़ा हुआ, बचपन गुजारा, जवान हुआ, मध्यड़ उम्र का हुआ, बूढ़ा हुआ, फिर मरा, अब उसके बाद अल्लाह कह रहे हैं जब तू मरेगा तो उठाया भी जाएगा एक दिन, तो पहले तो ये सोचे इंसान कि वो दुनिया में आया कैसे, जिया कैसे, सारे स्टेजेस ऑफ लाइफ को कवर कैसे किया, और उसको याद दिला रहे हैं कि ये याद रख कि अन्ना खलकना हूँ, अब फिर यहाँ पर अल्लाह की तरफ से ये बयान हो रहा है कि हम ही ने पैदा किया हमने उसको, इससे पहले मैंने उसकी मौत से पहले, उसके दोबारा उठने से पहले इंसान को हमने
पैदा किया था। फिर उसके बाद अफ के बाद एक बात कही जा रही है कि पैदाइश से पहले फिर यहाँ पर काना से खबर दी जा रही है वो माने वो इंसान नहीं था, लम यकू वो नहीं था, कुछ भी कोई चीज नहीं थी, इंसान नहीं था, जानवर नहीं था, एक उसके लिए क्या बोलेगा समथिंग, जस्ट एक जर्रा भी नहीं था, कहीं भी नहीं था, वो माँ बाप के पैदा होने से पहले भी कुछ नहीं था, जब माँ बाप पैदा हुए फिर उनसे इंसान वजूद में आया। ये जो है दो आयतें एक दूसरे की तमाम है, जो समझ एक सुबहानहू ताला पहले उनके ताज्जुब का जिक्र करके ये एक कुरान की बलागत है कि बगैर उसका जवाब देने के वो तो बात है, तुझे ताज्जुब हो रहा है बाद में कैसे उठेगा, पहले ये तो सोच ले कि तू आया कैसे दुनिया में और तेरे पैदा करने वाला कौन है और उस पैदा से पहले तू कहाँ था, कौन था, कोई जानता था, तेरा नाम निशान भी था, तो अगर ये समझ लेगा तो तेरा यकीन इससे तुझे यकीन आएगा कि मरने के बाद तू दोबारा भी खाया जाएगा। ये कुरान की बलागत है कि उनके डाउट का पहले जिक्र भी किया गया 66 में, वो यकूल इंसान का उसके डाउट का जिक्र है कि मरने के बाद मैं जिंदा कैसे किया जाऊंगा, और उसको अल्लाह सुबहान तआला बजाय कोई जवाब देने के कैसा जिंदा किया जाएगा, उसको कह रहे हैं कि अगर तू अपनी तखलीक पे अपने वजूद पे आने पे गौर कर ले तो तेरी खुद समझ में आएगा जो वजूद में ला सकता है वो दोबारा फिर कयामत के दिन जिंदा भी कर सकता है। ये पावर रखता है कि किसी को वजूद में है ना, कोई किसी को वजूद में लाना चाहे इंसान के बस में है ये नहीं, कोई इंसान के बस में नहीं है, उसका होना भी इंसान के बस में नहीं है, वो तो सिर्फ सुबह मतलब जिसे चाहे पैदा करते हैं, जिसे चाहे जिंदा और सालिम पैदा करते हैं, जितनी है अकली उतनी है, जीता है अमल करता है फिर मर जाता है। तो ये जो तरीका है बयान का वो उसका जवाब नहीं दे रहे हैं कोई कि तू कैसे जिंदा होगा, मित्र से एक सोच फिक्र की तरफ दावत दे रहे हैं मरने के बाद उठने वाली बात पे ताज्जुब करने की बजाय अपने वजूद पे आने पर ताज्जुब कर रहे हैं कि तू वजूद में कैसे आया, जिया कैसे, रहा कैसे, स्टेज जिंदगी के शीर खारगी, बचपन, लड़कपन, जवानी, अध्यय उम्र, बुढ़ापा, ये सब कैसे क्रॉस करता हुआ मौत की तरफ गया, मरा, मरने के बाद फिर उसी तरह से जैसा अल्लाह ने एक बार पहली बार पैदा किया था उसी तरह दोबारा जिंदा करके भी खाएंगे, उनके पास सारी कुदरत है। भाई बात समझ में आपके मगर इसमें स्टडी करना पड़ता है, ऐसे ही नहीं आती है, हर चीज में जिंदगी में हर चीज के लिए कोशिश करना पड़ती है और कोशिश से हर चीज हासिल होती है, लेकिन मुश्किल कुछ नहीं, नामुमकिन कुछ नहीं, मुश्किल थोड़ा बहुत है लेकिन सुनते सुनते जब आप प्रैक्टिस करेंगे, कई लोग हैं जिनको प्रैक्टिस हो गई है और इंशाल्लाह सब उसमें करेंगे। अब आप उसको एक बार रिवाइज कीजिए, आप नए हैं, आपको इतना जल्दी मुझे आयतें देनी नहीं चाहिए थी, जस्ट आई वांटेड टू सी योर लेवल कि आप खाली सुन के जा रहे हैं या कुछ प्रोग्रेस। नहीं नहीं सुन के हम आपके लेक्चर को तो नोट भी कर रहे हैं, फिर हम सारे बुक्स डाल लिए ग्रामर के, अब उसकी स्टडी भी कर ले रहे हैं, जब भी टाइम मिला कल की स्टडी कर ले रहे हैं। मेरा जब कल भी आपको उससे भी मदद ले रहे थे सुनने बोल रहे थे। नहीं मैं कभी नहीं बात कर लिया था, टाइम नहीं था मेरे पास ऐसे, कोई बात पहले अब आप इसको जिस तरह मैं समझाया इस आयत को आप समझाइए जल्दी से इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप मेरी बात ही नहीं सुन रहे। मैं बोला कि ये जो आयत पढ़े आप, मैं जैसे समझाया एक बार आप तमाम सुक्का को वही आयत समझाइए, अभी 68 नहीं
नेक्स्ट टाइम समझाऊंगी आप, फिर आपका रिपीट अब मैं आगे का समझा देती हूँ। नहीं नहीं आगे का नहीं करेंगे आप, इसी को करेंगे अभी, जो ताज़ा ताज़ा है उसको समझाइए, क्या समझे जल्दी से। यस कुरल इंसान क्या इंसान याद नहीं करा अन्ना खलक ना हो मिन खबर से पहले, बेशक हमने इसे पैदा किया पैदा करने से पहले। अब मैं वो खोल के नहीं बता सकती साहब अभी की, वो बाद में मैं प्रैक्टिस कर लूंगी। मैं आगे का बोलूंगी अब, आप इससे आगे का वो करिए, आगे क्या आए का दूसरे हो गया थे दूसरे सुरका को कोई डाउट है, बात मेरी समझ में आ रही है कि लास्ट का मकसद ही खत्म हो जाएगा अगर तर्जुमा करना है, खाली खाली तर्जुमा करना है तो एक क्लास में एक पारा में बड़ी आसानी से खत्म कर सकते, लेकिन वो मकसद नहीं है करना चाहता हूँ, बल्कि एक ये है कि इसको सही तरीके से एक एक क्लास की स्टडी करते हुए हम सीखें, ये असल मकसद। चलिए मैं इसको हमारा अरे आप म्यूट करिए फरहत थोड़ी देर, आप म्यूट कर लीजिए हमारा। हमारा आर यू देयर, क्या होंगे हमारा कुरैशी साजिदा, साजिदा क्या हो गया है उनको। अस्सलाम वालेकुम सर, अगर आप इजाजत दें तो मैं पढ़ लूँ। कौन है? राहिला। अभी आपकी बारी आएगी ना, अभी मैं जो नाम पुकार रहा हूँ ये लोग कोई रिस्पॉन्स क्यों नहीं दे रहे। पता नहीं हुमैरा या साजिदा के नाम पुकारा मैं। सदाफ अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर वो एक मिनट सर, वो मैं और पहला से वो कहीं उतरी है नीचे, तो मैं अभी उनको बोला कौन है बाइक ऑफ कर रहे हैं, हमारा बात कर रही है राहिला शेख, आपका माइक म्यूट करिए। जी सर अस्सलाम वालेकुम मेरा। हाँ बस एक हमारा का खुला रहेगा कमांड जी। और यस हुसैनी बाद में हाथ हाथ उठाए हैं, फिलहाल माइक ऑफ वहाँ आप वो करिए। चलिए जल्दी हमारा जल्दी से जी सर, क्या सवाल था मुझे तो ये नहीं पता। सॉरी इसको रिवाइज करना है, अभी जो आया था हम पढ़ा 67। अच्छा एक मिनट सर, मैं असल में कहीं बाहर हूँ और मैं एक मिनट। ठीक है बाहर है तो म्यूट कर लो माइक को। ये ठीक है सर, ये सुनी यहाँ तो कह रहे हैं मैं समझता हूँ कौन है ये उन्हें है जी सर, नहीं मेरा ख्याल है एस हुसैन जी मैम। अच्छा यस हुसैन है, हुसैन इसमें ओके सदफ कमन जस्ट रिवाइज दिस है जी सर। इसका था अब का अलिफ से अलिफ का जो है ये है क्या, वा से और से अस्त हो गया, ला नहीं यजक कर्म में है, यजक कर्म उसी की तरह मैंने सरकार अभी यज करू पढ़ रहा था, इट नॉट यजक करू, यहाँ कोई तजदीद नहीं है इसके ऊपर जबर नहीं। यस करो में या जो है वो हो गया, इसका या के बारे में इसका जो फाइल है वो आगे जाके इंसान आ गया, जाकरा इसका जो है फेल है, जाकरा इसका रूप हो जाएगा। वो आपको इंसान फाइल है या की जगह लगा कैसे मालूम हो, उसके ऊपर पेश है हर फाइल जो है ये मरफू होता है, आखिर या इसके पेश होता है, इसीलिए हम कहेंगे कि ये फाइल है या की जगह ले रहा, तो वो याद क्यों नहीं करता, याद क्यों नहीं रखता। चलिए आगे चलिए आगे ये हर जगह इन अन्ना, तो यहाँ पे अन और ना दो जुमले हैं, अन और ना जो है इसके साथ आ जाएगा ना का ना कैसे कहेंगे फिर फलक कैसे कहेंगे अन्ना है दो जुमले हैं, अन इसका हर्फ कहाँ है, जुमले कहाँ है, दो हर्फ हैं,
दो में है, दो कली में है, अन्न हर्फ है, ना जमीर है, इसम है, अन्ना अन्ना एक है, ना अलग है, उसी लिए तजदीद आई, अन्ना और ना मिल के अन्ना बन गया, उस पे तजदीद के बाद लिखा गया है अन्ना, अन्ना का इसम है, इसम हो गया जा रही, वो उसका इसम हो गया और आगे उसकी खबर होगी खलक ना हूँ के पैदा किया मैंने कपल उसके पहले, ये सारी उसकी खबर होगी। फिर खलक ना हू में जो है इसमें सेल फाइल और मकबूल हो गया, खलाका इसका सेल हो गया, ना इसका जो है सब्जेक्ट हो गया, फेल को क्या बोलेंगे खलाका उसका पहले माजी, पहले माजी तो है लेकिन क्या बोलेंगे क्या बोलेंगे, तो ये अल्लाह से खबर है, रूट वर्ड खाला, खाला का इसका रूट वर्ड है खत्म, वो पैदा सब्जेक्ट हो गया, पे का ऑब्जेक्ट हो गया, मैं कबलू का फर्क किस तरह से इशारा है, वो जब ताज्जुब कर रहा है मर के मौत पीछे इसकी चलेगी, वो मौत से पहले, मौत से पहले फिर आगे नेक्स्ट वाले में है, वह इसका हर्फ अदब है, लम नहीं अथ, लम नहीं के लिए है, याकू जो है इसमें या एक अलहदा है, यकू है, याकू नहीं है, यकू है, याकू नहीं है, यकू है, जबर तो ऐसा कोई खड़ा जबर नहीं है, याकू नहीं, यकू है, या को अलहदा करेंगे, का को अलहदा करेंगे, का जो है वो काना से है, नहीं था इसमें है, था वो, या अलहदा हो जाएगा, वो उसका काना का इसम हो जाएगा या, और आगे उसकी खबर हो जाएगी, ठीक है, ये सदस्य के यहाँ पर, ठीक है, इसको म्यूट कर लीजिए, एनी क्वेश्चन ऑन इट म्यूट कर लीजिए, चलिए कोई सवाल है इस पाखिर सुर का जो बीच है यहाँ पर, इज देर एनी क्वेश्चन, इज देर एनी डिफिकल्टी इन अंडरस्टैंडिंग कॉम्प्रिहेंडिंग ऑफ दिस आया, मैं नहीं समझता कि कोई मुश्किल होगी, इसमें सिर्फ थोड़ा सा सही पढ़ना है और बात चीजों को निकाल लेना है, वाह को यहाँ से निकाल दिए, इस्तेफामिया हो गया, यह जुकुरुल इंसान है, या है कि उसका मुजारे है, जकरा इसका रूट वर्ड है, वो याद रखता है, ला यज़कुरु क्यों नहीं याद करता, अब वो यो वो जाके इंसान हो गया, इंसान क्यों नहीं याद रखता, अब उसके बाद क्या याद रखने वाली बात क्या है, वो दूसरे जुमले में आ रही है, वो इन्ना से अल्लाह सुबहान व तआला अपनी खबर दे रहे हैं कि हम ही ने पैदा किया, हमने उसको इससे पहले मैंने जो ताज्जुब कर रहा है मरने के बाद उसने से उससे पहले तो हम उसको पैदा किए थे, वो बड़ा मुश्किल काम था लेकिन वो अल्लाह के लिए बहुत आसान है, और फिर हर से अथवाया और फिर उससे पहले यानी पैदा होने से पहले उसका कोई वजूद नहीं था, वो कोई चीज नहीं था, वो उससे पैदा होने से पहले कौन किसे जानता था, आप मुझे जानते हैं ना, मैं आपको जानता था, न हम अपनी औलाद को जानते हैं, न हमारे माँ बाप उनको जानते थे पैदा होने से पहले, ओके चलिए आगे का, मैं समझता हूँ कि ये कायद काफी है फरद के लिए, अब ये पहला आप आर यू रेडी टू रीड दिस और डू यू वांट टू गो टू यूर, इंशाल्लाह असलाम वालेकुम, इंशाल्लाह मैं, मुझे यकीन है कि मैं पढ़ सकती, इंशाल्लाह चलो फरात आप म्यूट कर लीजिए, हाँ चलिए फिर जल्दी से, इसमें शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फवरब्बे काले नफशरन नहु, एक मिनट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फवरब्बे काले नफशरन नहु, नहीं है لا نحشرنهم
والشياطين ثم لنخبرنه حول جهنم جثيا. فوربك पहले कुछ काम करना है, आप हमेशा भूल जाते हैं। मैं हमेशा भूल जाती हूँ, फ्लैश बनाने। पवा रब्दे का एक है और वह शायाकीन वो एक फ्लैश हो गया। सुम्मा लिनो जहन्नहु एक फ्लैश हो गया। हौजा जहन्नम जसिया चल गया। पवा रब्दे का एक लगा दिए जी, और वह शायातीन और शायातीन को तो ये एक फ्लैश हो गया। अनुनहुम एक हो गया। जहन्नम जसिया एक हो गया फ्लैश। तमाम श्रोता गौर से देखें कि हम स्लैशेस क्यों लगा रहे हैं। एक जुमला या मुरक्कब ताम कहते हैं, कंप्लीट सेंटेंस में मजीद मायने कोई मुरक्कब या जुमला ऐड करता है, इसीलिए इसको स्लैशेस लगा के एक मुरक्कब नाकिस को यानी इनकम्प्लीट सेंटेंस को दूसरे मुरक्कब से हम जोड़ के पूरी आयत का मतलब निकालने के लिए ये स्लैशेस लगाते हैं। एक एक टुकड़े की स्टडी हम करेंगे तो उसको दूसरे टुकड़े से मिलाएंगे, फिर तीसरा टुकड़ा दोनों टुकड़ों से मिलेगा, चौथा जो टुकड़ा है वो अपने लिहाज से कंस्ट्रक्शन है, कोई मुरक्कब है या मुरक्कब नाकिस है या मुरक्कब पूरे मायने देने वाला है, उसको मिलाएंगे तो पूरी आयत के मायने निकलेंगे। अब इन्होंने कहा कि फ क्या है इसके अंदर, फवा रब्बी का पहले टुकड़े की एनालिसिस करेंगे जी। फा जो है ये अस है, वाज कसमिया है रब्बी का, आपके रब की कसम। कैसे मालूम आपको ये कसमिया है? वाज ये वाव के ऊपर जबर है तो वाव, क्योंकि ये अलग से नहीं है, वाव अलग से नहीं है, जो दो इसम को या दो हरफों को ये मिलाए तो ये फा के साथ वहाँ पे जबर है कि क्या मैंने कहा, कभी वहाँ पे जेर भी आता है, वी भी आता है, वो भी आता है, तो उसके मायने बदल जाते हैं। कभी आता है क्या वहाँ की वजह भी आता है वो आता है तो वही रहता है, जबर के साथ ही पढ़ा जाएगा। वहाँ वहाँ हर फै जबर के साथ ही पढ़ा जाएगा, वी नहीं पढ़ेंगे आप, वी कभी नहीं पढ़ेंगे। अब आप जबर के वजह से खसमिया हो गया बोलेंगे तो गलत बात है। नहीं तो आपके रब की कसम, क्योंकि ये एक बात हो रही है जो रब की कसम दी जा रही है, जैसे वल फजर है वल असर है तो उसमें भी जो है कसम नियत ही होता है। मैं क्या पूछा आपसे, मैं पूछा कि आप कह रहे हैं कसम है, अब तक तो आप पढ़ते आते कंजक्शन पढ़ते आते वा को, आप जो है कसम क्यों कह रहे हैं, ये कसम है आपको कैसे मालूम? मैं यही बात नहीं पूछ रहा हूँ, 1000 बार समझा चुका हूँ, वही बात है। आई एम नॉट आस्किंग यू एनी क्वेश्चन और समथिंग स्ट्रेंज। और तमाम शुभकामना है कोई नहीं पढ़ेंगे पहले पहला एक सेकंड कौन कह रहा है ये शाजिया, बस बाकी माइक ऑफ करिए। हाँ शाजिया तुम सुन रहे हैं? हाँ सर, ये पा और वाह एक साथ आ रहे तो पा वो अच्छा जो पास है अच्छा होगा और वाह जो है फिर इसको कसमिया नहीं, ये कोई आर्गुमेंट नहीं। सर मैं बताऊं, इसको आपका माइक म्यूट कर लीजिए पहले, हाथ भी जाप कर। कौन बताना चाह रहा है? जी सर मैं फातिमा। यस वेरी गुड सर। जो ये हर से जार भी एक वाव होता है, उसके जैसे जैसे वाल असली है तो जेर उसके नीचे आता है, तो उसके बा के नीचे जेर है, सर बा के नीचे जेर है इसलिए कसमिया है ये, और हर से जार है वाव। देयर यू आर, दैट इज द रीजन। दूसरे लोग खाली सुन लें, अब तक आप वाह को आप समझ रहे थे लेकिन अब ये हर्फ जार बन गया, इसकी वजह से रब्बू का रब्बा का नहीं आया, रब्बी आ रहा है,
रब भी आने से ये हर्फ जार बन गया और हर्फ जार ये कसमिया कहलाता है। सिर्फ एक ही सूरत में वाह हर्फ जार बनता है जब वो अपने इस्म को जेर देता है और वो सूरत है कि वाह कसमिया कहते हैं। ये आर्गुमेंट आपको देना चाहिए फा और वाह दो हर्फा जाने से उन्हें अलग हो गया, ऐसा नहीं। वाह अगर हर्फ जार होगा तो सिर्फ एक ही सूरत में होगा जब अल्लाह सुबहान तआला किसी चीज की खसम खाते हैं। वल असरी में भी असर के ऊपर रे है जेर है और फिर वो वाह खसमिया इसीलिए हुआ। वत्तीनी वज़ैतूनी वतूर सीनीन ये सारे जेर के साथ पढ़े जाएंगे, ये सारे वाह खसमिया है, ये किसी और वजह से जेर नहीं आया बल्कि वाह खसमिया है। ये ऐसे पहचानेंगे कि इसके बाद वाले इसम पे जेर हो गया। वो रब भी अब बात समझ में आ रही है आपके कि सही आर्गुमेंट देना चाहिए बिल्कुल, और ऐसे नहीं कि बिल्कुल मुक्तदी की तरह से दो हर्फ आ गया तो एक हर्फ जो है वो जेर देता है, एक हर्फ जार जेर नहीं देता, ऐसा कुछ भी नहीं। समझ बीच में आ रही है मेरे बिल्कुल सही कहा तुमने। अब ये जो है हर्फ जार है इसका सबूत क्या देंगे आप, फिर एक बार रिपीट करिए आप अपनी बात को। जी मैं बोलूँ सर? हाँ बोलिए। फा जो है अस्रे और वाव जो है रब्बी की रब्बी के नीचे दी के नीचे जेर है तो जो वाव है ये चार बन जाएगा इसम की वजह से, तो इसमें ये कसमिया आ जाता है क्योंकि वा कसमिया वा एक ही सूरत में आखिल बनता है जब इसम के नीचे जेर आ जाए, बस इसम के नीचे जेर आया तो आमिल हुआ और वो आमिल भी सिर्फ अथ होने की वजह से कंजक्शन होने की वजह से नहीं बनता जब वा इज यूज्ड एज टेकिंग एन ओथ। चलिए अब ये फा को हम बिल्कुल आसानी से अलग कर दे सकते हैं, ये अल्लाह सुबहान व तआला वो दो आयतों से इसको मिलाएंगे और फिर यहाँ से रब्बी का क्या है ये कंस्ट्रक्शन? रब्बी का जो है ये जार मजरूर और मुदाफ मुदाफले है, रब्बी के मुदाफ मुदाफले खत्म हो गई, फिर जार मजरूर क्यों ला रहे हैं बीच में, हो गया कसम की वजह से रब्बी आया और रब्बी का दो अलग अलग इस्म नहीं है, आपका रब एक ही इस्म होता है तो इसको मुजाफ मुजाफले कहेंगे। एक स्लैश लगाए थे अलग हो गया, वो रब्बी का आपके रब की कसम, आपके रब की कसम लेना शरण न हो ला जो है ताकीदी है, ना हम हशर न होम हशर न का मतलब है जमा करना और हम उनको रूट वर्ड क्या है? हशरा हशरा के मैंने क्या है? हशरा मैंने जमा करना, हशरा के मैंने पूछ रहा हूँ खाली, हशरा रूट वर्ड के मैंने पूछ रहा हूँ, रूट वर्ड के मैंने हशरा के इकट्ठा करना या अस्तग़फ़िरुल्लाह, रूट वर्ड में क्या क्या होता है, एक सब्जेक्ट होता है माजी होता है और एक उसके मायने फेल होता है, जी जी में उसका फाइल क्या होता है हशरा का? हशरा है इसका रूप वर्ड और ना जो है ये फाइल है हशर दे हरा जम कह रही हूँ अपने माइक ऑफ, बिल्कुल माइक ऑफ बिल्कुल म्यूट रखेंगे, 50 माइक नहीं खोलेंगे। मैं पूछ रहा हूँ, देखिए एक बार तमाम नए लोग गौर से सुन लें, एक चीज होती है जिसको हम कहते हैं रूट वर्ड, ये रूट वर्ड से हर्फी होता है और इसके कई अकसाम हैं, या तो वो तीनों बिल्कुल अलग अलग होंगे, ये रूट
वॉर कहेंगे उसको। ये मेरा स्क्रीन दिख रहा है सबको, मेरा स्क्रीन दिख रहा है, कोई एक रिस्पॉन्स दीजिए। स्क्रीन पर मैं कुछ लिखना दिख रहा है, दिख रहा है सर, दिख रहा है। चलिए तो इसको रूट वर्ड कहेंगे, क्या कहेंगे? रूट वर्ड, रूट वर्ड कहेंगे। चलिए रूट वर्ड कहेंगे। अब रूट वर्ड में क्या क्या होता है? तीन हरूफ होते हैं। कितने हरूफ होते हैं? तीन हरूफ होते हैं। और उसका एक चीज सही के माने है कि तीनों हरूफ अलहदा अलहदा होते हैं, कोई हरूफ किसी से रिपीट नहीं होता। जैसे हा है, शा है, रा है, तीनों हरूफ अलग अलग है, इसमें कोई हर्फ रिपीट नहीं होगा। एक कंडीशन। दूसरी कंडीशन, इसमें हर्फ इल्लत अलीफ या और वा नहीं होगा, अलीफ या और वा नहीं होगा। ये भी से हर्फी है, उसके अलग तरीके हैं, अलग नाम है उसके। लेकिन रूट वर्ड सही में वो तीन हर्फी होता है और हर हर्फ अलग होता है। अशारा और कुछ मिसालें कोई दे सकते हैं? हशरा ये जमा किया, जमा किया। वो जमा किया। नसरा जो है, नसरा भी इसी तरह। हशरा दराबा, वो मारा, वो जो है चला, वो गया। ये सारा इसमें एक सब्जेक्ट होगा और फेल माजी में होगा, उसे रूट वर्ड करते हैं। तो जब भी मैं रूट वर्ड करूं, ये बहुत आसान होता है के प्रीफिक्सेस को ड्रॉप करके हम एक हा को सेलेक्ट कर लेंगे, शा को सेलेक्ट कर लेंगे और रा को सेलेक्ट कर लेंगे, तो रूट वर्ड यहीं से निकल के आता है। ये सबके लिए बहुत आसान होगा और थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद ये चीजें प्रीफिक्सेस और नाहुम सारे हम यहाँ से निकाले। तो ये बीच में जैसे वो आम की गुठली निकल के आती है या फिर वो किसी भी छिलके को निकालने से, मग निकालने से, अंदर से उसका बीज निकल के आता है। हर कलीमे के अंदर जो मुरक्कब होता है उसके अंदर एक रूट वर्ड होता है और वो रूट वर्ड यहाँ पर आसानी से निकाल सकते हैं हम। ये प्रीफिक्सेस ला और ना, ये ला ताकीदी है, ना हम मुजारे के लिए है। हम यहाँ से निकालेंगे हशरा, हशरा के माने वो जमा किया। लेकिन ये मुजारे होने से, नून आ जाने से इसका सब्जेक्ट क्या होगा? इसका सब्जेक्ट होगा हुम, ना हुम। सब्जेक्ट होगा ना हुम, क्या है वो? लनुहशिरन्नहुम, हम जरूर उन्हें जमा करेंगे। हुम जो है, आपका तर्जुमा नहीं पूछ रहा हूँ, आप तर्जुमे को भूल जाएंगे। मैं जो सवाल कर रहा हूँ उसका जवाब दीजिए। हम ये ना क्या है? ना जो है ताकीदी है, हशर ना, ना ताकीदी है, ना ताकीदी है जी, ना ताकीदी है, ना और ना ताकीदी है। ये ना नहीं है, पहला ला है, ला और उसके बाद ना जो है ये फाइल है, और हशर ना हम ताकीदी है, जरूर जमा करेंगे। हम सब कहाँ से आ गया ये? इसमें ताकीद कैसे होती है? ला के साथ नून शब्दा जब आता है तो ला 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 ना हशर ना हशर ला ना हशर ना था, तो अब उसके बजाय ला ना हशर ना आ गया। नाम ताकीदी है, नून सब्जेक्ट है, हशर ना पूरा उसका मुजारे का फॉर्म है। हम जरूर जमा करेंगे, किस पर जमा? असर ना हम को उसमें कभी भी नहीं मिला रहे हैं। हम ये नून को यहाँ से छोड़ देंगे। ला हशर ना मुजारे का फॉर्म है, हम है, हम के मैंने उनको, उनको का क्या मुकाम है? मफूल भी ही, मफूल भी ही है। फिर आप ना हम जोड़ रहे हैं जब से, ये अगर हम अलग चीज है, इसको मफूल भी ही, जो लिखा है उसके माने मफूल क्या है? मफूल भी ही है।
अब ये पूरा ऐसा है कि इसके अंदर ताकीद भी है, सब्जेक्ट भी है और मजारे भी है, लाशना पूरा मजार है, हम उसका मफूल भी ही है और कसम खा के कह रहे हैं कि आपके रब की कसम इतने हम इनको जमा करेंगे, हम इन्हें जरूर इकट्ठा करेंगे, इकट्ठा करेंगे इन्हें उन्हें उन्हें उनको उनको हम उनको जरूर जमा करेंगे। ठीक है भैया जी, वाह रब्बी का ये कसम के साथ कह रहे हैं कि हबीब आपके रब की खत्म किताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है कि ये जो सारे तराकत कर रहे हैं कि हम कैसे उठेंगे, जो कयामत पे बिलीव नहीं करते, आखिरत पे बिलीव नहीं करते, मर के उठने पे बिलीव नहीं करते, वो बात दो आयतों के बाद यकीन से कही जा रही है कि वो ला और नून छद्दा आने से हम जरूर ये नाहम है, हम जरूर जमा करेंगे उनको फेल फाइल मफूर ला ताकीदी और ताकीद के साथ फरमा रहे हैं। वो जो एतराज करने वाले हैं जिसका 67 में जिक्र 66 में जिक्र आया था उनके बारे में, उनके एतराज करने से कुछ होने वाला नहीं है, हम जरूर जमा करेंगे उन सबको जो एतराज कर रहे हैं। और फिर उसके बाद वो क्यों एतराज कर रहे हैं, क्यों उनको डाउट है, इसलिए कि उनके हर एक के साथ एतराज करने वाले के साथ क्या है, ऐसा हम एतराज करने शक जो शक में सुबह लेकर आते हैं शैतान बस शयातीन। अब ये वाह क्या है और ये शयातीन है, ये वही वाह है, ये वही वाह है, लेकिन ये कसम वाला वाह नहीं है जी, ये मातूफ मातूफ अला है। मातूफ क्या है, मातूफ जो है वाह और शयातीन जो है मातूफ अला है, मातूफ नहीं है, वो हर्फ है, हर्फ है, मातूफ नहीं है, ये मातूफ है शयातीन। और किसके ऊपर है इन्हें मातूफ अले, कौन है मातूफ अला है, वेरी गुड, कम अज कम एक बात तो अच्छी करे, हम के लिए मत उनको और उनके शयातीन को। और जब भी ये हदीस में आया है कि कोई इंसान जब पैदा होगा तो उसके साथ जो बहकाने वाला शैतान था वो भी उसके साथ आएगा, और जो ये कहेगा कि मैंने इसको कुछ नहीं कहा, मैं इसको गुनाह की तरफ सिर्फ वसवसा डाला था, ये अपने नफ्स की वजह से उस तरफ गया और ये इनकार किया दोबारा जिंदा होने से, और वो अपने आप को बड़ी बताएगा, मैं इसको ऐसा करने के लिए मजबूर नहीं किया, सिर्फ वसवसे के बिना पे वो गुमराह हुआ या फिर बुराई किया या फिर अल्लाह पे भरोसा अल्लाह पे बिलीव नहीं किया। अब यहाँ पर कसम खा के कह रहे हैं कि हम उसके वर्ड्स के साथ एक और इस्म आ गया, उसके बाद ये हम के लिए इन्हें मातूफ है, इसको हर्फ अत्फ कहेंगे, और उसके बाद उनको और उनके साथ जितने बहकाने वाले शैतान हैं हम सबको जरूर बैन करेंगे। देखिए दो किस्म के लोग हमारे पास हैं, जो कुछ सिर्फ तफसील सुनना चाहते हैं या फिर जो माने वो भी उनका भी मुराद पूरी हो रही है, और वो लोग हैं जो बहुत तफसील में जाके या फिर जो है एक एक लफ्ज को समझ के कुरान सीखना चाहते हैं, उनकी भी मुराद पूरी हो रही है। अब दोनों को सब्र से काम लेना चाहिए, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, अब जो ज्यादा डीप जाके एक एक क्लास सीख रहे हैं उनके लिए सारी चीजें यहाँ पर मौजूद हैं। अफवाह को हम अलग कर दिए, जो वाद को हम खसमिया कहे उसकी दलील देना पड़ेगा उसके आने वाले इस्म के ऊपर, उसके बाद जो इस्म है वो मकसूर हो गए यानी वो उसका आखिरी है जेर हो गया, वरब भी आया कसम है रब की आने का जाने से मुजाफ मुजाफ नहीं है। कसम खा के जो बात की जा रही है वो क्या है, लला शेरन हम जरूर उन्हें जमा करेंगे, उनको जमा करेंगे और शयातीन शयातीन और उन शैतानों को शैतान
बस यहाँ तक एक टुकड़ा पूरा हो, दो टुकड़े हुए पूरे नस्बानों का अल्लाह खसम कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम उनको जरूर जमा करेंगे। वो कुम कौन है, यहूम कौन है? ये मुशरिकीन है जो अल्लाह से इंकार किया या कुफ्र किया अल्लाह से। खास तौर से मुशरिकीन नहीं है बल्कि वो लोग जो ताज्जुब कर रहे थे कि हम मरने के बाद कैसे उठाए जाएंगे जिंदा। उनके आयत नंबर 66 में जो हम पढ़ के आते उनका जिक्र है कि मैं मरने के बाद कैसा जिंदा उठाया जाऊंगा। ये वो हम है, हम उनको जरूर जमा करेंगे। उनको ही नहीं बल्कि उनको बहकाने वाले शयातीन को भी जमा करेंगे। पानी नहीं यानी ये सुम्मा फिर लाम का, क्योंकि ये नू जो है हम तिरंगा फेल जरूर हाजिर करेंगे, इसका रूट वर्ड हजारा हम जो है मकूल ही है, तो हम उन्हें जरूर हाजिर करेंगे। यानी कि ये दोबारा सुम्मा क्या है जी? सुम्मा क्या है? अच्छा हर्फ है। चलिए फिर उसके बाद वही तस्दीद वाला नून आ गया और रूट वर्ड क्या है? हजारा के मैंने क्या है? हाजिर करना। हमेशा गलत माने बोलते रूट वर्ड, उसमें सब्जेक्ट में भी उसका फेल बोलिए, माजी में बोलिए, हाजिर किए। खाली हजारा का मैंने हाजिर किए, इसको तीन जिस बताया था ही उसका सब्जेक्ट होगा, माजी होगा और उसके उसका जो माने हैं हजारा हशरा जी हजारा हाजिर ये ना हो उनको करेंगे। अरे ना हो उनको गोली मारी है, ना हूँ मैं काय को भाग रहे हैं। पहले आप हजारा का तो जवाब दीजिए, हजारा का मैंने क्या है? हजारन ना तो जो ये है ये फिल्म उदारे हो गया। मैं रूट वर्ड हजरा के मैंने पूछ रहा हूँ, हाजिर किए नहीं होते मैंने। इज देयर एनीवन हु कैन आंसर माय क्वेश्चन, व्हाट इज हजरा? वो हाजिर किया, वो हाजिर हुआ, किया नहीं जी, वो हाजिर हुआ जी। फिर वो जो सिर्फ उसमें मारूफ होगा, एक्टिव होगा, हजरा वो हाजिर हुआ, हशरा वो जमा किया, जराबा वो मारा, नसरा वो मदद किया, जहाबा वो गया, सारी ये मायने निकलेंगे, माजी में होगा। अब उसके बाद उसका मुजारे बन रहा है नुहजीरन्ना कि हम उनको जमा करेंगे। ये नून होने से मुजारे हो गया, उसका सब्जेक्ट हम है और उसके बाद जो उसने आ रहा है वो क्या है, किसको जमा करेंगे? हम को जमा करेंगे। ये हम कौन है? जो अपनी पैदाइश पे और मौत के बाद दोबारा जिंदा होने पे शक करते हैं, उनको जरूर जमा करेंगे। जमा कहाँ कर रहे हैं? और हाजिर करेंगे, सॉरी। अब यहाँ पर देखिए कैसे एक टुकड़ा दूसरे से, पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया गया कि आपके रब की कसम हम जरूर जमा करेंगे उनको, और सिर्फ उनको ही नहीं बल्कि उनके अर्ज के साथ उनके शयातीन को, और फिर उनको हम हाजिर करेंगे। ये जमा करना है, ये हाजिर करना है उन सबको। कहाँ पर हाजिर करेंगे, कहाँ पर पेश करेंगे, ये टुकड़े में उसका जिक्र है। ये हाँ जी, हाउला इर्द गिर्द जहन्नम जसिया, यानी कि जहन्नम के घड़े के इर्द गिर्द वो घुटनों के बल जसिया। गड़ा कहा है? गड़ा नहीं दिख रहा मेरा जी, लेकिन जहन्नम का वो गड़ा ही है ना सर? गड़ा है, आप देख के आए? मेरे को तो नहीं दिख रहा गड़ा, कहीं भी यहाँ गड़ा नहीं है। जो तस्वीर में जो पढ़े गए उसमें तो यही है कि नहीं रहता ऐसा गड़ा वड़ा नहीं रहता, तर्जुमा में रहता जहन्नम जहन्नम है, गड़ा है, फ्लैट है, क्या है नहीं मालूम। अलबत्ता उसमें एक वायल है जो बहुत डीप है, गहराई है उसके अंदर, गड़ा कहीं भी नहीं है जहन्नम में। जहन्नम इस जहन्नम, उसकी कैसी शक्ल है कोई भी नहीं देखा, और अल्लाह ना दिखाए किसी को।
है ना, और ये वो जो भी है उसके अतराश में हौल जहन्नम कहाँ करेंगे जहन्नम के अतराश। अब ये गड़ा नहीं, जहन्नम जहन्नम कैसी है वल्लाह ही बेहतर जानता है। और फिर वो उसके अतराश सारे लोगों को जमा करेंगे। कैसे जमा करेंगे? जसिया घुटनों के बल गिरे हुए, यानी कि जैसे बेबस और लाचार होता है इंसान तो घुटनों के बल खड़ा होता है, इस तरह हम उनको खड़ा करेंगे। पहले इसका पोजीशन क्या है जसिया का, ग्रामेटिकल पोजीशन क्या है? जसिया का जो है एक फेल है, वर्बल नाउन है, और जसिया का मुकाम है कोई बताने वाला मुझे? एक आदमी खोले अपना माइक और वो बताए। अस्सलामुअलैकुम, हुमैरा माइक खुले हुए हैं हमारा का। सर मैं बोलूं, जसिया हाल है सर, हौला जहन्नमा मिलके पूरा जो होगा, हौला की जो तमीज है वो जहन्नमा है, और हौला जहन्नमा पूरा मफूल की ही बनेगा क्योंकि वो मकाम है, जमा क्या कहते मकान है, और जसिया हाल है हजर ना का हजर आता है। आप उसके बाद बंद करें भाई, कहाँ म्यूट करिए, म्यूट करिए। अभी नहीं कर रहे, अखबार म्यूट करिए अपने माइक को। हाँ आप कर रहे हैं, आप फिर चले जा रहे हैं, मैं भी आपको म्यूट कर सकता। हाँ अब आप ठीक है, चलिए ओके दैट्स फाइन। अब यहाँ पर ये क्या, अब उसके बाद जसिया, ये इससे पहले भी बहुत बार आ गया है, सूर्य का भी नाम जसिया है, जासिया है, उसके मैंने या तो मुंह के बल के भी हैं या घुटनों के बल के भी हैं, सिर्फ पैरों पे खड़ा नहीं हो सकना, तो उनको वो मुंह के बल पड़े हुए होंगे या घुटनों के बल पड़े हुए होंगे, बहरहाल बैठी हुई हालत में खड़ी हुई हालत में नहीं होंगे, और उन सबको अब ये लाजुहुज़िरन्नहुम के मैंने एक ये निकलते हैं हाजिर करने से ज्यादा घसीट के लाएंगे, वी विल पुल देम, उनको मलाइका घसीट के लाएंगे अल्लाह के हुक्म से, वो खुद अपनी मर्जी से नहीं लाएंगे आएंगे, बल्कि सबको उस जहन्नम के पास अतराफ में खड़ा कर दिया जाएगा। अभी दाखिले जहन्नम नहीं हुए, सिर्फ वो सीन है कि ये जितने अतराश करने वाले हैं उनको आपके रब की कसम हम जमा करेंगे, उनको और उनके शयातीन को, और फिर सबको घसीटते हुए वहाँ तक लाएंगे जिसको जहन्नम कहते हैं, और उसके अतराफ में वो किस हालत में घसीटते हुए लाएंगे। हाल बता रहा है जसिया, या तो वो घुटनों के बल होंगे या मुंह के बल पड़े हुए होंगे, उस हालत में उनको घसीटते, ये बड़ी नजारत या नजारा कहते हैं डराने को, वो डरा और नजारत वाली आते हैं जिसके अंदर जहन्नम का एक तस्वुर अल्लाह सुबहान व तआला दे रहे हैं कि वहाँ खुशी से कोई नहीं आएगा, तो उसको मलाइका या फिर फरिश्तों को अल्लाह हुक्म देंगे, और वो जहाँ कहीं भी होंगे उनको मुंह के बल या घुटनों के बल जो भी हालत होगी उसको जसिया कहते हैं, उस हालत में उनको घसीट के जहन्नम के करीब लाया जाएगा। अभी तो वो वहाँ पर दाखिल नहीं हुए, बल्कि ये बता रहे हैं कि जहन्नम के करीब, अब उसके बाद उनका हिसाब किताब होगा और उसके बाद उनको जहन्नम में दाखिल किया जाएगा, वो जितने फरिश्ते होंगे जो जहन्नम के दरवाजे हैं वो उठा उठा के उनको जहन्नम में अल्लाह के हुक्म से फेंकेंगे। तो वो जो लोग एतराज कर रहे थे या बिलीव नहीं कर रहे थे क़यामत के, उनके लिए यह आयत नंबर 68 है, और उसका ताल्लुक 66-67 से भी है कि ऐ हबीब, कसम है आपके रब की, वो जितने भी उनके डाउट थे उनको गलत साबित कर रहे हैं और कह रहे हैं पूरी शिद्दत के साथ या पूरी ताकीद के साथ ला ला के और नून पे श्रद्धा दे के हसरा का लफ्ज रूट वर्ड इस्तेमाल करके के ना आने से सब्जेक्ट हो गया, हम
जमा करेंगे उन सबको, ये जिंदा करके जमा करेंगे, खाली उनको ही नहीं बल्कि उनको बहकाने वाले शहर की दूसरी सूरतों में दूसरी आयतों में बेशुमार जगह आया है कि वो शैतान अपने आप को बड़ी कर लेंगे, कहेंगे कि हमने तो इनको नहीं बहकाया था, हमारा काम तो सिर्फ वसवसा डालना था और ये अपने नफ्स पे काबू नहीं रखे, खुद से भटके। और वाकई में हर इंसान खुद से भटकता है, शैतान किसी को भटकाता नहीं, हाथ पकड़ के कोई गलत काम नहीं कराता, कोई गलत बिलीफ उससे उसको यकीन नहीं दिलाता, बल्कि एक वसवसा डालता है और वसवसे में आके इंसान मुख्तलिफ किस्म के बिलीफ रखना शुरू करता है। और फिर सिर्फ उनको जमा ही नहीं करेंगे बल्कि उनको घसीट के भी लाएंगे, सिर्फ घसीट के भी नहीं लाएंगे उनको, बल्कि कहाँ तक घसीट के लाएंगे, हौल जहन्नम, जहन्नम के अतराफ में। जैसे एक साल में उनको वो सीधे पैरों के साथ चलते हुए नहीं आएंगे, या तो मुंह के बल पड़े हुए होंगे या घुटनों के बल पड़े हुए होंगे, घुटनों पे होंगे, उनको फरिश्ते घसीट के लेके आएंगे। तफसीर भी हो गई, एक एक लफ्ज के मायने भी हो गए, एक एक लफ्ज मुजारे है, माजी है, उसमें सब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट का इशारा किधर जा रहा है, हम वो है, यहाँ पर हम किसी के लिए भी इस्तेमाल होता है लेकिन पिछली आयतों से इसका ताल्लुक है, जो क़यामत का इनकार कर रहे हैं उनको ये सख्त नजारत या डराया जा रहा है कि तुम इनकार करते रहो, लेकिन ये हक है कि हम तुम सबको क़यामत के दिन जरूर जिंदा भी करेंगे, हश्र के मैदान में जमा भी करेंगे, सिर्फ तुमको ही नहीं तुम्हारे शयातीन को भी, जो बाद में अपने आप को बरी कर लेंगे कि हमने इसको नहीं भटकाया था, हम तो सिर्फ वसवसा डालें, सिर्फ जमा ही नहीं करेंगे बल्कि उनको हम घसीट के, अल्लाह ताला घसीट के नहीं लाते, इसके अंदर जो है बलागत होती है कलाम में, अल्लाह का सिर्फ हुक्म होता है और फरिश्ते उनको घसीटते हैं, और फिर जो है उनको घसीट के लाएंगे। फिर ये हम आया हम यहाँ पर, वैसे तो बिल्कुल सब ये बताया गया कि कोई भी वो के लिए हम इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पर एक खास हम है जो डाउट कर रहे हैं क़यामत पे, और सबको लाके जहन्नम के पास खड़ा कर दो, जहन्नम के पास सबको, और जिस या उसकी हालत बता रहे हैं कि वो किस तरह किस हालत में रहेंगे, पैरों पे खड़े हुए नहीं होंगे। ठीक है, यहाँ तक एनी क्वेश्चन ऑन दिस आया? ये आपको बहुत मुश्किल दिख रहा है नए लोगों को? अस्सलाम वालेकुम। अकबाल, हाँ बोलिए अकबाल। और ये लनोह जरन्नहुम, ये दोनों में जो स्टार्टिंग में लाम है, ये लाम ताकीद भी है और बात में जोर देने के लिए इसको इस्तेमाल किया है, ऐसा है क्या सर? ऐसे ही है, उसके लवाजमात हैं, खाली लाम हो तो वो जोर नहीं आता, वो भी ताकीदी होता है, लेकिन उस सारे के साथ इस्तेमाल होता है जो नून के साथ होता है, और नून को ऊपर हम शद्दा भी देते हैं, तो इसको लाम नून शद्दा कहते हैं। ये दोनों आने से यकीनी बात, ताकीदी बात, जिसमें कोई शक और शुबा नहीं है, ये मायने निकलता है, ला नून सत्ता कहते हैं। खाली ला नाजुरु भी हो सकता था कि हम करेंगे तो ला ताकीद भी होता है, लेकिन ये ताकीद में इसको नून शकीला कहेंगे, उसके मायने ये हैं कि यकीन भी है और ये काम जरूर होने वाला है, उसके लिए लाम के साथ नून को दोबारा लिखते हैं, सिर्फ नुहसिरन्ना जो है ये मुजारे था, लेकिन नुहसिरन्ना जो आया नून के ऊपर शद्दा आया, तो दाम ताकी भी हो गया और ये आने से इसको सखीला भी कहेंगे, जिसके अंदर जरूर के मैंने दिया, हम जरूर करेंगे और जरूर घसी देंगे उनको, चीनेंगे जरूर हाजिर करेंगे, ये दो जो है बात में जोर देने के लिए इस्तेमाल किया है। बिल्कुल, और किसी को बहुत तकलीफ हो रही है समझने में? नहीं, थोड़ा थोड़ा सुनते सुनते आ जाएगा, एक पहली दूसरी क्लास में नहीं, बल्कि बी परसिस्टेंट, बी पेशेंट,
आपको जो है सारी चीजें जो मैं समझा रहा हूँ आगे की आयतों में भी, और मैं कहा कि आपको कुछ समझ में नहीं आई तो वो जो हमारा प्लेटफॉर्म है डायलस क्लास का, या फिर अगर आप उसमें हैं सही सब पुरान क्लास में, तो उसमें आप उस पर नीचे सवाल कर सकते हैं। आई विल एड्रेस इन द क्लास योर क्वेश्चन। अगर क्लास में कोई झिझक महसूस करता है तो वो उस पर सवाल कर सकता है, तो वो उसको क्लास में मैं एड्रेस करूंगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि जितने नए लोग हैं वो डर के भाग कहीं नहीं जाएंगे, ये तो बहुत मुश्किल चीजें पढ़ा रहे हैं। अब इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा, सीखना है तो थोड़ा सा मुश्किल तो होती है। और मेरे क्लास का अलमिया ये है कि इसमें सेवन ग्रेडर भी हैं, मैट्रिक के भी हैं और ग्रेजुएट भी हैं, मास्टर्स भी हैं, तो वो सबको जो है साथ लेके चलना है। तो बिल्कुल बेसिक चीजों से मैं चल रहा हूँ, अगर किसी को मालूम है तो उसके लिए थोड़ा सा बोरिंग हो सकता है। ये तो हम सब सीखे हुए हैं और जो मेरे क्लास का लेवल बिल्कुल बुनियादी है, इसीलिए कुछ लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे जो आलिमा है या आलिम है तो उनको तो 7 साल तक बेहतरीन ग्रामर पढ़ाई जाती, वो यहाँ के सिवाय बोर होने के कुछ नहीं। तो मैं ऐसे लोगों को शामिल नहीं कर रहा हूँ, इसमें सिर्फ बुनियादी मालूमात है, उसको ग्रेजुअली मैं डेवलप करूंगा इंशाल्लाह है अतरी तो, और फिर उसमें मालूम होंगे। हुकुम सर, मैं पहले भी कह चुकी हूँ और फिर आज रिपीट फिर कर रही हूँ कि जितने हमारे नए मुक्तदी जो हैं और वो ग्रामर की बिल्कुल शुरू में हैं, वो चाहे तो मैं हूँ, शाजिया है, साजिदा है, फातिमा आई एम श्योर है, हम लोग रेडी हैं। अगर इंशाल्लाह कोई भी इस क्लास के अलावा थोड़ा सा टाइम अपना लगाना चाहता है तो उनको एटलीस्ट फेल फाइल क्या है, इसमें क्या है, ये हम लोग पहले बता सुन के हिस्से में अगर कोई आयत आ रही है या जो आयत हो चुकी है अगर उसको दोबारा कुछ समझना है तो कंटेक्ट करें, वो आप ग्रामर को छोड़ दीजिए, आई विल टेक केयर ऑफ इट। उसको मैं धीरे धीरे उसको समझाता रहूंगा जैसे जैसे आया, जैसे आज मैं फिर एक बार रिवाइज किया रूट वर्ड का, उसके एक्सरसाइज का, फिर एक बार वो इवनिंग क्लास में भी मैं बताने वाला हूँ रूट वर्ड क्या है, उसके कितनी किस्में हैं वगैरह वगैरह। आप ग्रामर नहीं, अगर किसी को कोई आयत आ रही है उसको हमने दिया है तो यू प्लीज कंटेक्ट एनी ऑफ दिस फातिमा हमारा, अब वो जो है आपको उस आयत के लिए उसके स्लैशेस लगाना, उसके अंदर क्या है, मुजारे है, माजी है, हर्फ की क्या कैफियत है, एक बड़ी हद तक आपके हेल्प करेंगे। और यहाँ पर आने के बाद आप उसको, मगर उसमें पता नहीं लोग क्यों इंफीरियर फील करते हैं जस्ट टू टेक हेल्प फ्रॉम अदर्स, उसमें छोटे तो नहीं हो जाते। मुझे जरूरत पड़ी तो मैं किसी से भी छोटे बच्चे से भी सीखता हूँ। देखिए कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है, हम जिंदगी भर फिजिकल क्लासेस पढ़ाते रहे, अब या ऑनलाइन क्लास है, इसमें बेशुमार चीजें हैं, तो ग्रैंड चिल्ड्रन से हेल्प लेनी पड़ती, बेटा ये है इसको कैसे करना है, या ये स्टार्ट करना है, इसको पेश करना है, अब ये पूरा प्रेजेंटेशन कोई दानिश बना के दे रहे हैं, पूरा मैं मैटर देता हूँ, तो इसमें एक दूसरे से हेल्प लेके ही ये काम आगे बढ़ सकता है। उसमें किसी से कोई सवाल करने से कोई छोटा नहीं हो जाता, उससे कोई चीज मालूम करने से, बल्कि आप में कॉन्फिडेंस आएगा, ये लोग वन टू वन आपके लिए कोशिश करेंगे, मैं जो कर रहा हूँ वो 1 to 22 है, 1 to 22 यानी मेरे सामने 20 शुरका है, इनमें से पता नहीं कौन कितने लेवल पे है, किसके सर के 10 फीट ऊपर से मेरी बातें जा रही हैं, किसके सर से 2 फीट ऊपर से मेरी बातें जा रही हैं, किसके एक कान से निकल के दूसरे कान से मेरी बातें पास हो जा रही हैं, किसके एक कान से निकल के दिल में जहन में मेरी बातें जा रही हैं, आई एम नॉट श्योर। तो 1:1 के लिए कुछ नाम है, देखिए एक यहाँ पर मेरे पास फातिमा है, ये एक मोतबर नाम है मेरे पास, और एक हुमैरा है वो तो है ही है, और कौन है उन्हें वो शाजिया एक है यहाँ पर ये नाम है, और सदफ एक है, ये लोग थोड़ी आपकी हेल्प कर सकते हैं, बल्कि पुराने लोग भी जो हमारी क्लास के फिजिकल क्लास के हैं
आयत से पहले थोड़ी सी तैयारी करके आए तो बहुत आसान हो जाएगा। उसके बाद अब बेसिक चीजें अगर मैं पुराने लोगों को भी बताऊं तो वो बहुत मुश्किल दिखता है, इसलिए थोड़ा हेजिटेट होता हूँ। जैसे रहिला पढ़ रही थी अति अशरा रूट वर्ड है, ये बरसों से बताते आ रहे हैं, उसका सब्जेक्ट ही होता है। तब वो करना अगर उसको मजदर के मायने में बयान करेंगे जमा करना तो अलग, अशर जो है वो जमा है, अशर मैंने जमा किया हुआ वो एक ड्राइव इस समय। लेकिन रूट वर्ड जो या तो तीन फाला के वजन पे होगा या फईला के वजन पे होगा या फोहिला के वजन पे होगा, वो उसके हरेक के मायने उसमें एक सब्जेक्ट होगा, सिर्फ उसके मिडिल लेटर के ऊपर जबर आएगा या पेश आएगा या देर आएगा। लेकिन हरेक के मायने वही निकलेंगे कि उसमें ही सब्जेक्ट होगा और माजी में होगा वो करा वो गया वो खाया वो पिया, ऐसे मायने निकलेंगे। तो ये बेसिक चीजें हैं, वो जमाना पहले इन सबको तैयार किया थे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी सर, मेरे को होना है हेल्प। सबको हो गया, आप थोड़ा सा ये हमारा का नंबर ले लीजिए, उससे कांटेक्ट करिए। जितने लोग नए हैं, वन टू वन आप अगर कोई आयत अलाट हुई है तो उसके लिए आप पहले तैयारी कर लीजिए, और जो आयत हम रहे हैं उसमें अगर आपको कोई डाउट है तो वो भी आप डिस्कस कर ले सकते हैं। बाकी ग्रामर सारा जो है वो कराने की हमारा या वो जितना को मैं नॉमिनेट किया, अभी उस तकल्लुफ में मत जाइए, हम इंशाल्लाह उसमें जितनी ग्रामर जो हम ये आयत करें, दो आयतें करें, इन दो आयतों में क्या क्या बातें आई, कौन सा हर्फ है, कब वो आमिल के तौर पर इस्तेमाल होता है, वाह है वो हजार बार कुरान में आया लेकिन हर जगह आमिल नहीं है, और आमिल है उसका सबूत अगर मैं पूछा तो आप यही कहेंगे कि ये खसमिया है, उसका सबूत ये है कि इसके आने वाले इसम के ऊपर जेर है, इसीलिए ये खसमिया है, वरना वो खसमिया नहीं है। जिससे थोड़ा बेसिक ग्रामर हमको पहले नहीं, उसके नहीं, वो एक मेथड है। आप तो इंग्लिश में लैंग्वेज में लिटरेचर में है मुझे मालूम है, लेकिन अब जो मॉडर्न है उसमें फंक्शनल ग्रामर है, वो पुराना जमाना आपका भी और मेरा भी चले गया। रेनन मॉर्टन हमको पूरी ऐसी प्रैक्टिस करा देते थे, उससे भी फायदा होता है, लेकिन ये मौजूदा नस्ल के लिए वो बड़ा शुरू हो गई थी। पहले मेरी बात सुन लो बाद में बोलो, वो बड़ा बोरिंग काम है कि पहले ग्रामर सीखो उसके बाद उसको अप्लाई करो। लेकिन अब मॉडर्न मेथोडोलॉजी में फंक्शनल ग्रामर होती है, जहाँ पर जो ग्रामर आई है वो समझा दें, वही ग्रामर रिपीट होती है। अब वह पूरी कुरान में जहाँ पर भी इस्म के आखिरी हर्फ पे जेर होगा, आप आंख बंद करके कह सकते हैं कि ये वह खसमिया है और ये आमिल है, ये हर्फ जार के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, इसलिए कि उसके एक बात मैं बता दिया। अब मैं वो अगर ग्रामर में वह खसमिया या पूरे हुरूफ जार की फहरिस्त दे दिया तो वो याद रखना अप्लाई करना मुश्किल हो जाता है। तो ये चूंकि मैं पीएचडी मेथोडोलॉजी में किया हूँ, टीचिंग मेथोडोलॉजी में, एजुकेशन में, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत ए बी सी डी मेथोडोलॉजी की जानते हैं, तो उसी मेथोडोलॉजी से मैं आपको सेपरेट ग्रामर, जहाँ कहीं थोड़ा बहुत उसको एक एक्सप्लेन करना है सेपरेट भी करेंगे, लेकिन आपको एक एक चीज, अब आप ये है कि अब आप पे है, एक चीज जो मैं बता दिया जैसे ला और नून शब्दा बता दिया, कुरान में बेशुमार जगह ये चीजें आएंगी, आप उसको अपने जाति तिलावत के वक्त भी उसको ढूंढ सकते हैं कि कहाँ पर ये ताकीद आ रही है, ये हुम आ रहे हैं, ये पूरे जमायर आ रहे हैं, उसको आप पिछली आयतों से ये हम कौन है उसके ऊपर गौर करेंगे, जिसका पहले जिक्र हो गया उनके लिए, हालांकि हम शख्स तो ये बताएगा कि वो जमा के लिए आता है, थर्ड पर्सन सिंगुलर के लिए। अगर मैं वो सारे याद भी जला दिया, हुआ हुमा हुम हुमा हुन्ना, तो इससे फायदा क्या होगा, उसका एप्लीकेशन और मुश्किल हो जाएगा। लेकिन ये सारे जमायर भी आप फंक्शनल तरीके से सीखेंगे, कुरान पढ़ते हुए सीख लेते जाएंगे, और उसको जो है आप थोड़ा सा जहन में रखें, एक चीज आप जो सीखे वो आइंदा रिपीट हो तो उसमें आपको फिर मुझे बताने की जरूरत ना पड़े।
उसका आप ख्याल रखिए। जैसे आज मैं कर्ज पे खसम बताया, उसका सबूत पूछा, तो इवन पुराने स्टूडेंट भी नहीं बता रहे थे, बल्कि ये कह रहे थे दो हरफे अथवा जाने से वो हो गया। ऐसा नहीं, उसका सबूत ठोस सबूत यही देना है आपको कि ये वा खसमिया इसलिए है कि इसके बाद वाला इसम मस्कूर, मस्कूर मैंने जेर वाला, उसके आखिरी हिस्से जेर है। अब ये पूरी कुरान में आप चाहें तो थोड़ी स्टडी, आप सबके पास टाइम है, कोरोना की वजह से भी टाइम है, और जितने शुरू हैं 30-30, 40 साल पहले के स्टूडेंट भी मेरे पास आज इस प्लेटफॉर्म पर अल्हम्दुलिल्लाह आए हैं। तिलावत के दौरान में कुरान में गौर करिए, कहाँ पर वाह के साथ आप सूरह तीन पढ़ेंगे तो खुद ही समझ में आएगा कि वहाँ जो वाह कितनी बार आया है, कौन से इसम के साथ आया है। वो इसम की कसम अल्लाह सुबहानहू ताला, सूरह असर पढ़िए या कहीं भी देखिए आप। तिलावत तो सभी करते रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, एक एक पारा दिन में पढ़ते हैं सुना में सुबह में, तो उसको थोड़ा सा गौर करके जो चीजें आज बता दी गई है उसको थोड़ा सा जहन में रख के तिलावत करिए, उस वक्त जो है फिर आप पूरे कुरान के ऊपर उबूर हासिल कर सकते हैं। लेकिन अपनी रविश में कोई तब्दीली नहीं लाएंगे, वैसे ही बगैर समझे के कुरान को पढ़ाएंगे तो मजा नहीं आएगा। जो भी एक दो चीजें भी अगर आज मैं नहीं बताया हूँ और वो आपके जहन में है तो अपनी तिलावत के दौरान में पूरा समझने की जरूरत है। एटलीस्ट सर्च फॉर दोस थिंग्स, ये नाम और नून शब्द कहाँ पर आ रहा है, और फिर जो है ये अक्स कहाँ पे आ रहा है, शयातीन जाके किससे मिल रहा है, उसके ऊपर मातुक मिले है ना। एक दो चार चीजें अब तक हम जो करें उसको कम से कम जहन में रखकर तिलावत करिए तो आप बहुत सीखेंगे। लेकिन हर बार कोरे घड़े की तरह मेरे पास आएंगे तो इट विल बी वेरी मुझे बहुत की जरूरत है, लेकिन उतने पेशेंस पहले भी नहीं होते थे। मैं सर कभी भी क्लास में इरिटेट नहीं हुआ, ये लोग गवाह हैं जितने मेरे पुराने शागिर्द है। लेकिन एक बार कुछ समझाने के बाद टीचर ये एक्सपेक्ट करता है तो उसको रिपीट करने की जरूरत न पड़े, है ना। सारे बहुत से टीचर्स भी है मेरे पास माशाल्लाह। Am I right, Iqbal? Iqbal? जी सर, बिल्कुल सही। बस है ना, यही उसको थोड़ा सा जो सीखे इसको तलाश करते जाइए अपनी तिलावत में। मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप लेके 24 घंटे कुरान बैठ जाइए, आप जितना भी आप 15 मिनट तिलावत करते हैं तो जो आप सीखे वो अल्फाज उसको नोट करिए, कुरान में अंडरलाइन करिए या कॉपी में लिख लीजिए। ये वह खसमिया है इसलिए है कि यहाँ पर वह तीन ही आया, वह जैतून ही आया, वह तूर सीन सीन ही न आया, है ना। उसके बारे में उसमें कोई डाउट आया तो आप फिर कभी मुझसे भी पूछ ले सकते हैं कि यहाँ क्या सकती नहीं आया, ये खसमिया है नहीं है। लेकिन थोड़ी सी मेहनत आपको करना पड़ेगा तभी जाके आप सीख सकेंगे। इट्स नॉट डिफिकल्ट। थोड़ी मेहनत के मैंने मैं आपसे एक्स्ट्रा टाइम मांग रहा हूँ। एक्स्ट्रा टाइम कुरान लेके बैठ जाइए, दिन भर वही करिए, हजारों काम रहते हैं, सब जिम्मेदार खवातीन है, नाते पोतरे पोतरे सब नवासे वाले माशाल्लाह, उनको बेशुमार साहब। ये अल्फाज रिपीट होते रहते कुरान में, सभी वही चीजें जो है। माशाल्लाह समझ में आता, अल्लाह का शुक्र है। सब रिपीट होते हैं, बस उसको थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करके जितना आज सीखा है उस पे आप अंदर खुल रहा दिमाग माशाल्लाह। इंशाल्लाह सब खुलेगा, मेरे पास कुंजी है और अल्लाह सुबहानहु तआला ही है। असल नहीं, मैं भी इसकी बलागत नहीं पड़े साहब, हकीकत में ये है। मैं वगैरह तो सिर्फ डिग्रीज है ना, वो फिर बिल्कुल मॉडर्न अरबिक है, वो मॉडर्न ये क्लासिकल अरबिक है जो मैं पढ़ा रहा हूँ। मॉडर्न अरबिक और क्लासिकल अरबिक में जमीन और आसमान का डिफरेंस है। लेकिन आप करे हैं या उर्दू से करे हैं या डॉक्टर इकबाल हैं, उनको मालूम है कि क्लासिकल लिटरेचर की स्टडी बिल्कुल अलग है। उसके अंदर जो रेफरेंसेस है, उसका ग्रामर, उसके हर चीज बिल्कुल अलग होती है। क्लासिकल पोएट्स भी हैं, मॉडर्न पोएट्स भी हैं, क्लासिकल लिटरेचर भी है, मॉडर्न लिटरेचर भी। मॉडर्न लिटरेचर में और क्लासिकल में जमीन और आसमान का फर्क है। वो जो एमए में पढ़ाई जाती है या मैट्रिक में जो स्कूल में पढ़ाई जाती थी अरबी, वो सारी मॉडर्न अरबी थी।
वो मॉडर्न अरेबिक से भी कुछ फायदा होता है लेकिन वो क्लासिकल नहीं है। यहाँ जो चीज मैं बता रहा हूँ वो सारी क्लासिकल अरेबिक है, किस तरह से मुरक्कबात एक दूसरे से मिलके आयत का मफ़हूम निकलता है। जी थोड़ी मेहनत करना पड़ेगा, घर घबरा के मेरा तो कुछ नहीं जाने वाला है लेकिन आपको तर्जमा तो मैं भी थोड़ा बहुत कर लेती हूँ साहब, मगर ये जो आप ये बता रहे हैं ना स्लैशेस लगा के, ये मेरे लिए नया है और अल्लाह का शुक्र है कि मुझे समझ में भी आ रहा है। माशाल्लाह सबको आएगा, सबको आएगा, लेकिन अगर कोई घबरा गया तो फिर उसको कुछ भी समझ नहीं। आप क्वेश्चन भी करते जाइए, मेरे को ये टेक्निकल जो आप अभी बोले ना ये नई मॉडर्न अप्लायंसेस यूज करने का, इसमें गड़बड़ कर दे रही हूँ। कल मैं यहाँ सुबह में वो बीच में वो अटक बोली ना जो, तो मेरे को ये नहीं मालूम था मेरा माइक खुला है। ये तो वही है ना, हम लोग ये टेक्नोलॉजी के लोग हैं ना, हम तो फिजिकल क्लास वही ब्लैक बोर्ड और हम तो सिखाते ही नहीं ना साहब कोई भी। नहीं नहीं हम तो वही ब्लैक बोर्ड और चाक से पढ़ाए हुए लोग हैं जिंदगी भर, कॉन्स्ट्रक्शन भी लिए तो वही ब्लैक बोर्ड और चाक से, अब ये कंप्यूटर पे बस ही चीज रहे हैं। अपने रिसर्च में भी कंप्यूटर का बहुत इस्तेमाल होता था लेकिन अब उसको भी 2004 से बहुत आसान हो रहा माशाल्लाह। फ्लैशेस आसान है मेरे लिए, हाँ इससे आसानी हो रही है फिलहाल की। मेरे को ग्रामर की टर्मिनोलॉजी बड़ा, मैं टर्मिनोलॉजी की तरफ कोई तवज्जो भी नहीं दे रहा हूँ, ये वो मुझे नहीं सर ग्रामर में जो मुझे वो क्या है उसका रूट वर्ड के लिए 50 बार उसको क्या कहा था उसने है शहर थी माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत मेरे एडवांस हो रही मेरी तो माशाल्लाह। नहीं नहीं सभी से कह बहुत एडवांस है तो लोग माशाल्लाह एडवांस हो रही माशाल्लाह, फिर से प्रीविजन हो रहा। वैसे कुरान की तिलावत तो करती मैं थोड़ा बहुत समझ में भी आता था अंतर, सब मुसलमान यहाँ दिखते हैं 22 के 22 एक तो अभी चले गए 21 हो गए। बहरहाल मुझे यकीन है कि इनमें से कोई ऐसा नहीं है जो थोड़ी बहुत एक पारा एक रुकू आधा रुकू तो दो आयतें नहीं पढ़ता होगा, और फिर हर एक जो है कोशिश कर रहा है। लेकिन अगर वही काम सही हो जाए तो आपका भी अजर में इजाफा होगा और फिर मुझे भी थोड़ा बहुत बचा कुचा अजर मुझे भी आगे सीखे आपसे सीखे दुनिया सब वरना बंदे का टीचर का कहता है जो खुद से सीखना चाहिए। दुआओं में याद रखिए सर मेरे इंशाल्लाह, आप सारे शिवकार से भी मेरे साथ सबको सबको याद रखे, मुमताज के लिए दुआ करें, उसकी तबीयत जरा ठीक नहीं थी अब जरा ठीक हो रही है फिर भी अच्छी हो रही है माशाल्लाह, लेकिन फिर भी सारे लोग दुआ करें। चलो वो तो शायद कर सकते सफर में अरे मैं जी हाँ सर बैठी हूँ वेट कर रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाकी सारे माइक म्यूट कर लीजिए, सारे खुले हुए हैं। शरद का माइक खुला हुआ है, मुमताज आप भी माइक म्यूट कर लीजिए, हमारे का खुला रहेगा, रहीला का बंद हो गया। चलिए नेक्स्ट क्लास में आगे की आयत की काफी प्रैक्टिस करके आइए और हमारा से या किसी और से डिस्कस करने में कोई शर्म की बात नहीं है। साहब उसको जरूर एक 5 मिनट उनको फोन कर लीजिए एंड कम प्रिपेयर, छोटी सी जो पढ़ी हुई चीजें हैं उसमें कम से कम मेरे सवाल का सही जवाब देना। हाँ उसमें आप तकल्लुफ करते हैं किसी से बात करने में, मुझे मालूम है बहुत बिजी खातून है लेकिन जब सीखना है तो थोड़ा सा टाइम निकालना ही पड़ेगा। 5-10 मिनट वो जो आपको कल मंडे ट्यूजडे पढ़ने वाली आयतों की आप एक बार किसी के पास रिवीजन करके आएंगे एंड देन यू विल बी एबल टू रेस्पॉन्ड करेक्टली। नंबर दे दीजिए सर, फातिमा से कर लीजिएगा, अगर हमारा से एलर्जी है तो छोड़ दीजिए उसको।
सर से नहीं सर नहीं नंबर दे दिए तो हम तो मेरे पास नहीं रहता हूँ मेरा वो नंबर तुम्हारा या किसी खाते में का वो दे दो उनसे पूछ कर दो देना है या नहीं देना अगर वो देना अलहरमैन में मैं डाल दूंगी अपना और फातिमा का शाजिया का और भी जो अगर करना चाहते हैं वो मुझे बता देना उनसे पहले इजाजत लेकर डालो अगर वो चाहते हैं उनकी मदद करना तो डालो ऐसा नहीं हेलो सर मैं ईशा हाजिर हम जितना जो थोड़ा बहुत है वैसे तो कितने मकसद है हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह आपने काबिल समझा है जितना है सर हाजिर है जो एनी टाइम कोई भी हो सकता के मामले में कोई दावा नहीं कर सकता मैं भी किसले मक्का भी हूँ बड़े से बड़ा आलिम भी कोई दावा नहीं कर सकता कि मैं कुरान को पूरी तरह समझ लिया कोई नहीं समझा जब भी मैं कुरान की तलाश करता हूँ ये अल्लाह का करम है कि हर बात एक नई हर मरतबा एक नई चीज समझ में आती है ऐसा मालूम होता है कि इससे पहले तो ऐसा समझे ही नहीं था शायद उस मरतबा ऐसा ये कुरान की करामत या हर वक्त जो है वो छुपी हुई चीजें सामने आती हैं जो उससे पहले नजर नहीं आती ऐसी तर्जुमे में कभी पढ़ते थे तो ये हम चीजों में कहाँ जा रही है कौन से लोग हैं जो एतराज कर रहे हैं तो बहुत जमाने तक हमारी भी समझ नहीं आता था लेकिन अब ये हमको हम देखेंगे पीछे जाके तो हमको समझ में आएगा कि ये वही लोग हैं जो आखिरत थे न सिर्फ इनकार करते थे आगे भी उनका जिक्र आ रहा है बल्कि उससे उसके ऊपर नुकता चीनी करते थे हम कैसे उठेंगे और उसका उसकी तबलीग भी करते थे लोगों को बहकाने की भी कोशिश करते थे उनको डराया जाए कुरान का यही एक सबसे बड़ा बलागत और उसकी करामत है कि जब भी हम उसकी तिलावत करते हैं ना कोई बात नहीं फिर समझ में आती है जी वो सर एक बात सर कुछ क्या है की बात सर मेरी मंजिली तो मेरी तबीयत की मुआफत है उसको कुछ मैं सिखाना चाह रही हूँ तो मैं उसका नंबर और वो जो है वो अंसार के पास भिजवा दे भेज दूंगी ओवर में रहती हूँ अंसार के पास भेजूंगी उसको शरीक कर लेंगे हम क्योंकि वो इस तरफ माइल है माशाल्लाह तीन पारी हिस्स कर ली ये उसकी ठीक है भेज दो क्या बोल रहे हैं तुम हाँ नहीं आप जैसे अब ये सीख रहे हैं तो वो जो आयत है जिसमें ये है कि अगर पूरे समंदर को स्याही बना दे और जो है उसके खलब बना दे तो भी अल्लाह की बातें खत्म नहीं होती तो अब ये ऐसा सीख वो उसकी तरफ यकीन और हकीकत यही हो जुमे को पढ़ते हैं वो आते हैं जो सारे समंदर सियाही और झाड़ कलम बन जाए और वैसे ही और आ जाए तो भी अल्लाह की बातें खत्म होने वाली जैसे वो उसकी तस्दीक हो जा रही उस चीज की वरना ऐसा था कि तर्जुमे से पढ़ लिया कुरान तो उसमें और क्या है बल्कि जहन उसके आगे नहीं जाता था अब एक चीज खोल के पढ़े तो उसमें भी कभी एक आयत एक क्लास में होती कभी जैसे कल हुई तो भी ऐसा दिख रहा था कि उसमें पूरी कवर अभी और कितनी अभी भी कवर नहीं होती इसलिए मैं ये रिकॉर्डिंग और इसका ख्याल कभी भी नहीं रहा था कि एक बार जो बात बता दिए बहुत से ऐसे लोग हैं जो मेरे पास कुरान में ग्रेजुएट भी हुए उनको सनद भी मैं दिया और पूरा कुरान खत्म किया और फिर आ रहे हैं उस वक्त की पढ़ाई में और इस वक्त की पढ़ाई में जमीन आसमान का फर्क है जैसे जैसे हमारी नॉलेज बढ़ती जाती है वो शेयर करते हैं तो एक वक्त जो रिकॉर्ड की है वो हमेशा काम आने वाली तो नहीं है चलो हमारे अब दुआ करो बहुत जरूरी पौने दो रहे हैं या अल्लाह आज हमने जो कुछ सीखा जो अब तक सीखा उसको हमें हमेशा ताहयात याद रखने की तौफीक अता फरमाए और आज हमने एक नई चीज सीखी कि वाह जो है वो हर्फ बन जाता है अगर उसके बाद आने वाले इस्म मकसूर हो और इंशाल्लाह हम इसको हमेशा याद रखने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए और हमें अपने इस मनसब की इस्तिकामत अता फरमाए और हमारे शौक को और बढ़ा दें और अल्लाह ताला हम आपका शुक्र अदा करते हैं कि हमारे दरमियान एक ऐसे उस्ताद मौजूद हैं जो हमें इस कारवां को लेके आगे चल रहे हैं अल्लाह ताला उन्हें सेहत सैयद साहब को सेहत ताकत और
हिम्मत अता फरमाए कि वो हमेशा हमारे से डील करते रहे इंशाल्लाह, और हमें इस काम में आगे और मुमताज बेगम को अल्लाह ताला सेहत कामिला और आजिला अता फरमाए, स्पीडी रिकवरी इंशाल्लाह। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सी यू टुमारो इंशाल्लाह। इंशाल्लाह।